तो है गाइस, आज है मेरे मम्मी पापा की वेडिंग एनिवर्सरी। इसी खुशी में आज आए हैं हमारे गांव में सीएम साहब, और मेरा वाला हेलीकॉप्टर खराब हो गया था इसलिए वो अपना लेकर आए हैं। कुछ भी। और वो अपनी इनोवा लेकर चल दिए थे भाषण देने के लिए। अरे बाबा। और रात होते से मैं चल दिया हूँ शादी अटेंड करने के लिए अपने पूज्य पिताजी और नटखट छोटे भाई के साथ में। और ऐसे दर्द भरे रास्ते से पार कर कर हम चल दिए हैं शादी में, और खाना ठूस कर मैं चल दिया हूँ घर की तरफ। तो इसी के साथ करते हैं प्रेम, बोलो जय श्री राम।